जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप? स्वागत है आपका एक बार फिर से कुकिंग ग्रैनी स्टाइल में। आज हम आपको बनाना दिखाने जा रहे हैं एक ऐसा काढ़ा, आयुर्वेदिक काढ़ा, जो कि सर्दी, खांसी और जोड़ों के दर्द में बहुत ज़्यादा लाभकारी है। आर्थराइटिस पेशेंट के लिए भी बहुत ज़्यादा लाभकारी है। इस काढ़े के लिए हमें जो इंग्रेडिएंट चाहिए वो है सौंठ 10 ग्राम, अदरक 10 ग्राम, काली मिर्च 6 से 7, अजवाइन 1.5 चम्मच, छोटी इलायची 2 से 3, मोटी इलायची 2 से 3, पहाड़ी सौंफ 1.5 चम्मच, मीठी सौंफ 2 चम्मच, शहद एज़ पर टेस्ट के हिसाब से, अपने टेस्ट के हिसाब से, और टर्मरिक लेनी हमने 1 चम्मच। अब अदरक और सौंठ को हमने दादी के स्टाइल में कूट लेना है, पीस लेना है, या आप इसे मिक्सी में भी पीस सकते हो। अब इसके बाद बाकी इंग्रेडिएंट्स को भी डाल के हमने अच्छी तरह से पीस लेना है। दोस्तों, आज जो आपको हम ये जो आयुर्वेदिक ड्रिंक दिखा रहे हैं बनाना, ये एक संजीवनी है, ये एक चमत्कारी दवा है। जिन लोगों के सांस चढ़ता हो, छाती जुकाम हो, बलगम हो, रेशा हो, एलर्जी की प्रॉब्लम हो, जोड़ों का दर्द हो, उसके लिए तो ये एक रामबाण है। दोस्तों, इस काढ़े को बनाते समय अपने प्रभु का, जिसको भी आप मानते हो, उसका नाम लेते हुए इस काढ़े को बनाएं, तो देखना ये काढ़ा कितना ताकतवर और कितना बढ़िया बनेगा। सारी पॉजिटिव वाइब्स जो है इस काढ़े में जाएंगी। ये हमारे सारे पिसे हुए इंग्रेडिएंट्स, जिसको हमने एक प्लेट में डाल दिया। अब हमने एक बर्तन ले लेना है जिसमें 4 बड़े गिलास पानी के डाल देने हैं, और उसमें हमने सारे इंग्रेडिएंट्स मिक्स कर देने हैं। और ये जो काढ़ा तैयार होगा, ये 5 आदमियों के लिए सफिशिएंट होगा। अब इसको हमने गैस को ऑन करके इसको अच्छी तरह से काढ़ना है, बॉयल करना है। और अब इसमें 1 बड़ा चम्मच हमने हल्दी डालना है और इसको अच्छी तरह से बॉयल करना है। बॉयल करने के बाद इसको ढक्कन लगा के हमने सिम कर देनी गैस। दोस्तों, अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। इसको लगभग 20 मिनट हमने मध्यम आंच पर काढ़ने के बाद इसको छन्नी से छान लेना है। दोस्तों, आज का जो ड्रिंक है ये हमने माता जी के लिए बना रहे हैं, जो कि आर्थराइटिस के पेशेंट हैं। अब एक खाली कप लें और उसमें शहद अपने स्वाद अनुसार डालें और उसमें काढ़ा डाल लें। उसको अच्छी तरह से चम्मच से हिला लें। इस गर्मा गर्म काढ़े की खुशबू इतनी ज़बरदस्त है ना कि इसकी खुशबू के वेपर से ही आपका नाक खुल जाएगा। तो तैयार है हमारा रामबाण आयुर्वेदिक काढ़ा। तो माता जी ने हमारी गर्मा गर्म काढ़ा पिया, जो कि आर्थराइटिस के पेशेंट हैं। लगातार पीने से इससे बहुत ज़्यादा राहत मिलती है जोड़ों के दर्दों में और खांसी जुकाम में भी। तो दोस्तों, कैसी लगी आज की हमारी रामबाण रेसिपी? अगर आपको अच्छी लगी हो तो शेयर, सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। और मिलते हैं अब अगले किसी नई रेसिपी के साथ अगले वीडियो में।
तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, बाय।